इस वाली बुक की हेल्प से मैं तो अपनी छोटी छोटी आदतों को बदलने वाला हूं, और अगर आप भी अपनी आदतों को बदलना चाहते हो और इन तीनों बुक्स को आप नहीं खरीद सकते तो डोंट वरी भाई, अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तीनों बुक्स की समरी सीरीज मैं अपने चैनल के ऊपर लाने वाला हूं, जहां पर मैं इन तीनों बुक्स को एक्सप्लेन करूंगा, जो मैं खुद इन बुक से सीखूंगा वही मैं आपको सिखाता रहूंगा। सो भाई कैसी लगी वीडियो कमेंट करके जरूर बताना, और अगर आप इन तीनों बुक्स को खरीदना चाहते हो कमेंट बॉक्स में लिंक टाइप कर दो, मैं इनका लिंक आपको डीएम कर दूंगा। कंप्लीट वीडियो देखने के लिए इस वाले लिंक के ऊपर क्लिक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए।